निकालने की विधि। ऐसे ऐसे निकालना है इसको, इसमें दांत लगाने की जरूरत नहीं है, बस ऐसे निकालते रहिए, ऐसे निकालते रहिए। इसको निकाल करके एक साथ इतना हो जाएगा, फिर आप इसको खा सकते हैं आराम से। ऐसे फिर एक ख़त्म हो गया, उसके बाद फिर से दूसरा लाइन ऐसे निकालते जाइए, निकालते जाइए, निकालते जाइए। इसको अच्छी तरह से खाया जा सकता है।